करके कैसे डाल रहे हैं। आपको देखा है कैसे ही आपको लेकिन ऐसे करके ऐसे तो आपकी एक्टिविटी रहनी चाहिए। अगर आप नॉर्मल खेलते हो, नॉर्मल प्लेयर हो, तो आप इस तरह मार सकते हो। नॉर्मल अगर आप मैं बोल दिखाता हूँ, वो तो आप कैसे मार सकते हो। वो प्लेयर है तो लगा लो, इसके पीछे से मार देना है। एकदम प्रो प्लेयर था तो ऊपर चढ़ गया। तो आपको यही एकदम स्टेप फॉलो करनी है। लेकिन अगर आपने हमारे वीडियो को लाइक तो कर दीजिए, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए। हम लोग ऐसे ही वीडियो लाते रहेंगे।